कोई भी एग्जाम जैसे एसएससी का हुआ, बैंक का हुआ, रेलवे का हुआ या टीचिंग का हुआ, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो वहां पे करंट अफेयर का सब्जेक्ट के रूप में वहां से प्रश्न दोस्तों बनते हैं प्रत्येक एग्जाम में। कहीं कहीं आपका 2 से 3 प्रश्न देखने को मिलते हैं, कहीं कहीं 5-6 या कहीं कहीं 7-8 तक के प्रश्न करंट अफेयर से देखने को मिलते हैं। तो अब परीक्षार्थियों के मन में ये सवाल होता है कि करंट अफेयर को कहां से पढ़ें, कितना पढ़ें और किस सोर्स से पढ़ें ताकि एग्जाम में जो प्रश्न बनते हैं वो उसे आसानी से कर जाएं। तो उसी समस्या को ध्यान में रखते हुए हमने ये सीरीज स्टार्ट की है अपने चैनल डिजिफ्लाई पे। तो आपको कहीं भी जाने की अब जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हम पूरा 1 साल का करंट अफेयर सितंबर 2024 से लेके अब तक जितना भी करंट अफेयर है उसको पूरा कराने वाले हैं, जिससे आपका एक अच्छा रिवीजन हो जाएगा और आपका एक करंट अफेयर का जो सब्जेक्ट है वो आपका पूरा तैयार हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे हमने टॉप एमसीक्यूज और वन लाइनर्स दिए हैं जो आपको परीक्षा में सीधे प्रश्न देखने को मिलेंगे। दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न क्या है आज की इस वीडियो का कि रासायनिक हथियार निषेध संगठन OPCW की 23वीं एशियाई क्षेत्रीय बैठक कहाँ आयोजित की गई। ऑप्शन है आपके सामने बीजिंग चीन, टोक्यो जापान, नई दिल्ली भारत या बैंकॉक थाईलैंड। तो यहाँ पे आपको बताना है रासायनिक हथियार निषेध संगठन की जो 23वीं एशियाई बैठक है वो कहाँ आयोजित की गई। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नई दिल्ली भारत में आयोजित की गई। ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है कि विश्व बैंक की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार सबसे समान देशों में भारत का रैंक क्या है। सबसे समान देशों में भारत का रैंक क्या है विश्व बैंक की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार, प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ। बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो आपको याद रखना है जो भारत की रैंक है सबसे समान देशों में वो चतुर्थ है। ऑप्शन डी यहाँ पे फोर्थ राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे कुछ वन लाइनर्स देखेंगे और इसी तरीके से हम इस सीरीज को आगे कंटिन्यू करेंगे। कुछ एमसीक्यूज, कुछ वन लाइनर्स, ताकि आपकी तैयारी जो है एकदम बिल्कुल बेहतरीन हो जाए, जिससे कोई भी प्रश्न आपसे एग्जाम में ना छूटे। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। 5 सितंबर 2024 को ताहिर जमान को पाकिस्तान की हॉकी टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया। किसको? ताहिर जमान को। यहाँ पे पाकिस्तान की हॉकी टीम का जो है मुख्य कोच नियुक्त किया गया है। याद रखेंगे ताहिर जमान को पाकिस्तान की हॉकी टीम का। आगे बात करें, 5 सितंबर 2024 को भारतीय नौसेना ने फ्रांस के साथ, किसके साथ? फ्रांस के साथ वरुण अभ्यास का आयोजन किया। ठीक है, यदि आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए कि वरुण अभ्यास का जो आयोजन है वो भारतीय नौसेना ने किसके साथ किया है? फ्रांस के साथ किया है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। जल संचय जन भागीदारी पहल किसने शुरू की है? तो ये आपके नरेंद्र मोदी जी ने की है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की है। आगे बात करें, 5 सितंबर 2024 को किस देश ने T20I क्रिकेट इतिहास में पावर प्ले सबसे बड़ा टोटल बनाया? तो ये ऑस्ट्रेलिया ने बनाया है, याद रखेंगे दोस्तों। एक भी प्रश्न दोस्तों एग्जाम में आपसे छूटने ना देंगे। बस आपको क्या करना है, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक अच्छे से देखना है, क्योंकि यहाँ पे हमने टॉप वन लाइनर्स और एमसीक्यूज का समावेश किया है। तो एक एक प्रश्न आपके लिए बेहतरीन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा भारत का पहला नेशनल बायो बैंक कहां उद्घाटन किया गया? डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा भारत का पहला, देखिए यहाँ पे जब पहले की बात हो रही है तो वो स्टार लगा लीजिएगा, इंपोर्टेंट हो जाता है प्रश्न, कि भारत का पहला नेशनल बायो बैंक का उद्घाटन कहां किया गया है। आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, बेंगलुरु, पुणे, हैदराबाद या नई दिल्ली। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। भारत का पहला नेशनल बायो बैंक का उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया है। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत का पहला QR आधारित डिजिटल हाउस टैक्स सिस्टम कहां लॉन्च किया गया है? जयपुर, पुणे, इंदौर या सूरत। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। भारत का पहला QR आधारित डिजिटल हाउस टैक्स सिस्टम जो है आपका कहां किया गया है? आधारित हाउस एड्रेस सिस्टम है, सॉरी ये टैक्स सिस्टम नहीं है, ये आपका एड्रेस सिस्टम है। ठीक है, एड्रेस सिस्टम है, टैक्स सिस्टम नहीं है, एड्रेस सिस्टम है। तो ये आपका कहाँ? इंदौर में। यहाँ पे ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा, इंदौर में लॉन्च किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे कुछ वन लाइनर्स यहाँ पे देखेंगे। अश्विनी वैष्णव को टाइम मैगजीन की AI की सबसे प्रभावशाली व्यक्तियों की सूची में शामिल किया गया है। किसको किया गया है? अश्विनी वैष्णव को। आगे बात करें, 6 सितंबर 2024 को राजस्थान राज्य सरकार ने पुलिस बल में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण की मंजूरी दी है। किसने दी है ये? राजस्थान राज्य सरकार ने पुलिस बल में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण की मंजूरी दी है। 6 सितंबर 2024 को U20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में ज्योति बेरवाल ने क्या जीता है? स्वर्ण पदक जीता है ज्योति बेरवाल ने। ठीक है, आगे बात करें, असम राज्य सरकार ने 20 अगस्त को सूता दिवस के रूप में मनाया है। तो ये सूता दिवस क्या होता है? तो यहाँ पे जो कार्यस्थल पर जो मारे गए लोग हैं या गंभीर रूप से घायल लोग हैं उनकी
शोक में ये दिवस मनाया जाता है सूता दिवस 20 अगस्त को, ये असम राज्य सरकार में मनाया गया है, असम राज्य सरकार द्वारा ये मनाया जाता है सूता दिवस, ठीक है, शोक दिवस के रूप में। चलिए आगे बढ़ते हैं। असम में खोजी गई नई मछली प्रजाति गौरसिनिया कुसुमाई क्या है? असम में खोजी गई नई मछली प्रजाति जो है वो क्या है? फूल है, पेड़ है, मछली है या तितली है? बताइए, आपको बताना है। जो असम में खोजी गई प्रजाति है गार्सिनिया कुसुमाई, वो क्या है? फूल है, फल है, पेड़ है? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? बताइए क्या होगा राइट आंसर, जल्दी से कमेंट करके। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी, ठीक है, याद रखेंगे, पेड़। चलिए आगे बात करते हैं। 23वां प्रश्न, किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार ऑर्डर ऑफ द रिपब्लिक से सम्मानित किया? किस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जो है अपने सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार ऑर्डर ऑफ द रिपब्लिक से सम्मानित किया? स्टार लगा लीजिए, इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। गुआना, बारबाडोसा, जमैका या त्रिनिदाद और टोबैगो? बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, त्रिनिदाद और टोबैगो, ठीक है। तो इस तरीके से हम आगे बढ़ते रहेंगे इस सीरीज में। चलिए, दो यहाँ पे हम एमसीक्यूज ले रहे हैं, उसके बाद वन लाइनर्स, और इसी तरीके से बहुत ही कम समय में बहुत सारी चीजों को हम यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे, और डेली क्लासेस आपको यहाँ पे मिलती रहेंगी। तो आपको करंट अफेयर के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं है, कोई किताब आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस इनको ही आप अच्छे से कर लीजिएगा, यहीं से प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। कपिल परमार, कपिल परमार जो है वो पहले भारतीय खिलाड़ी बने हैं। कपिल परमार पहले भारतीय खिलाड़ी बने जिन्होंने पैरा ओलंपिक पदक जीता जोड़ों में, ठीक है। किसमें जीता है? जोड़ों में जीता है पैरा ओलंपिक पदक। आगे बात करें, 7 सितंबर 2024 को इसरो पर द हिंदू कॉफी टेबल बुक का विमोचन किसने किया? तो एस सोमनाथ द्वारा किया गया है, ठीक है। तो अब आपको बताना है इसरो के जो अब इस वर्तमान अध्यक्ष कौन है इसरो के, ये आपको कमेंट करके बताना है हमें। चलिए, 7 सितंबर 2024 को विश्व बधिर चैंपियनशिप में शौर्य सैनी ने स्वर्ण पदक जीता है। किसने? शौर्य सैनी ने, याद रखेंगे इस नाम को। चलिए, 7 सितंबर 2024 को ब्राजील ने स्वतंत्रता दिवस मनाया। किसने? ब्राजील ने। 7 सितंबर को ब्राजील का स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? 7 सितंबर को, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है कि भारत की पहली निजी अंतरिक्ष आधारित इंटरनेट सेवा किसके द्वारा शुरू की जाएगी? स्काईरूट एरोस्पेस, पिक्सल, स्टारलिंक या अनंत टेक्नोलॉजीज? तो भारत की पहली निजी अंतरिक्ष आधारित इंटरनेट सेवा की यदि बात करें तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, अनंत टेक्नोलॉजीज, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कि ऑपरेशन मैडमैक्स जो हाल ही में खबरों में था, किस संगठन द्वारा चलाया गया था? सीबीआई द्वारा, डीआरआई द्वारा, एनसीबी द्वारा या एनआईए द्वारा? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑपरेशन मैडमैक्स ये चलाया गया था आपको नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी द्वारा, एनसीबी संगठन द्वारा ये चलाया गया था ऑपरेशन मैडमैक्स। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। 7 सितंबर 2024 को ओडिशा ने, ठीक है, किसने? ओडिशा ने अग्नि 4 बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया, ओडिशा ने, ठीक है। और रोनाल्डो पहले खिलाड़ी बने हैं जिन्होंने 900 करियर गोल पूरे किए हैं, रोनाल्डो, ठीक है, याद रखेंगे इस नाम को। बात करें आगे, हिमाचल प्रदेश विधानसभा ने दल बदल कानून संशोधन पारित किया है, तो ये किसके लिए पारित किया गया है? इसमें क्या है, जो कुछ दल बदलुओं हैं उनके लिए पेंशन समाप्त करने वाला विधेयक पारित किया है, पेंशन समाप्त करने वाला विधेयक जो है पारित किया गया हिमाचल प्रदेश सरकार ने। बात करें अगला प्रश्न की 8 सितंबर 2024 को असम सरकार ने एनआरसी समीक्षा समिति बनाई, तो ये क्यों बनाई है? एनआरसी समीक्षा समिति असम सरकार ने बनाई है, तो ये क्यों बनाई है, इस पे हम बात कर लेते हैं। जो आधार कार्ड है, आधार कार्ड के लिए एनआरसी रसीद संख्या अनिवार्य कर दी है, इसके लिए बनाई गई है ये आधार कार्ड के लिए, ठीक है, आधार कार्ड के लिए एनआरसी रसीद संख्या वो अनिवार्य कर दी है, तो उस लिए समिति बनाई है असम सरकार ने, याद रखेंगे, ठीक है, आधार कार्ड के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, जन सुरक्षा संतुष्टि अभियान की शुरुआत किस राज्य द्वारा की गई? जन सुरक्षा संतुष्टि अभियान की शुरुआत किस राज्य सरकार द्वारा की गई है? महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? जन सुरक्षा की बात यहाँ पे हो रही है, जन सुरक्षा संतुष्टि अभियान की यहाँ पे बात हो रही है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? गुजरात होगा, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ रहे हैं।
पढ़ते हैं दोस्तों। वीडियो यदि आपको अच्छी लग रही है अब तक तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों। चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल के साथ जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप चाहे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, एसएससी, बैंकिंग, रेलवे, टीचिंग, सभी के लिए दोस्तों ये वीडियो समान रूप से उपयोगी है। बस आपको ये अच्छे से देखनी है शुरू से लेकर लास्ट तक। डेली इसी तरीके से हम वीडियो आपके लिए लाएंगे, बहुत ही कम समय में बहुत ज्यादा करंट अफेयर आपके यहाँ पे हम तैयार कराने का उद्देश्य है, और वो भी टॉप करंट अफेयर। चलिए, जो जहां से प्रश्न एग्जाम में सीधे बनते हैं। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री वृंदावन ग्राम योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? आपको बताना है मुख्यमंत्री वृंदावन ग्राम योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी राजस्थान, ऑप्शन सी मध्य प्रदेश, ऑप्शन डी छत्तीसगढ़। तो बात यहाँ पे जब मुख्यमंत्री वृंदावन ग्राम योजना की बात आती है तो इसका राइट आंसर क्या होगा बताइए? तो राइट आंसर होगा आपका मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, स्टार लगा लीजिए इस प्रश्न को। राज्य जो स्टेट एग्जाम होते हैं उसमें इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। चलिए आगे बात करें, यूएस ओपन का खिताब किसने जीता है? आर्यना सबालेंका ने जीता है। किसने? इस नाम को याद रखेंगे, आर्यना सबालेंका ने जीता है अमेरिकी ओपन का खिताब। ठीक है, आगे बात करें, सुपर टाइफून यागी जो है उसने किस में भारी विनाश मचाया? तो वियतनाम में विनाश मचाया है, वियतनाम में यागी ने। ठीक है, आगे बात करें, नुआखाई उत्सव जो है कहां मनाया गया? नुआखाई उत्सव। ठीक है, यहाँ पे बात हो रही है नुआखाई उत्सव कहाँ मनाया गया? तो उड़ीसा में मनाया गया। इंपोर्टेंट प्रश्न है, स्टार लगा लीजिएगा। ठीक है, ये तीनों ही इंपोर्टेंट प्रश्न है। ठीक है, आगे बात करें, पेरिस ओलंपिक 2024 में शीर्ष पर कौन रहा? तो चीन रहा। ये भी इंपोर्टेंट प्रश्न है। इंपोर्टेंट तो प्रश्न सभी हैं, और ये ऐसे प्रश्न है जो ज्यादातर पूछने की संभावना है। ठीक है, पेरिस पैरालंपिक 2024 का जो शीर्ष स्थान रहा किसका रहा? चीन का रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने कि विकास के लिए वित्त पोषण पर चौथा अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन FFD4 कहां आयोजित किया जा रहा है? ऑप्शन ए है जेनेवा स्विट्जरलैंड, ऑप्शन बी न्यूयॉर्क यूएसए, ऑप्शन सी सेविले स्पेन, ऑप्शन डी पेरिस फ्रांस। तो बताइए, वित्त पोषण पर चौथा अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन कहां आयोजित किया जा रहा है? तो याद रखेंगे सेविले स्पेन में, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, फाइड महिला विश्व कप 2025 का आयोजन कहां किया जा रहा है? फाइड महिला, ठीक है, नई दिल्ली भारत, बाकू अजरबैजान, बटूमी जॉर्जिया या सोची रूस। तो बात जब फाइड महिला विश्व कप 2025 की आती है तो उसका आयोजन आपका बटूमी जॉर्जिया में किया जा रहा है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। अब कुछ करंट अफेयर्स की वन लाइनर्स यहाँ पे हम देख लेते हैं कि 8 सितंबर 2024 को भारत खाड़ी सहयोग परिषद के विदेश मंत्रियों की पहली बैठक कहां हुई है? तो ये रियाद में हुई है। ठीक है, आगे बात करें, 8 सितंबर 2024 को पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में नवदीप सिंह ने स्वर्ण पदक जीता है। किसने? नवदीप सिंह ने स्वर्ण पदक जीता है। आगे बात करें, 8 सितंबर 2024 को ब्रिटेन, यूरोपीय यूनियन और किस देश ने दुनिया की पहली AI संधि पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो है अमेरिका, याद रखेंगे। ठीक है, आगे बात करें, संयुक्त राष्ट्र महासभा 2024 में जो भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो विदेश मंत्री S जयशंकर ने किया है। इंपोर्टेंट प्रश्न है, याद रखेंगे दोस्तों। इसी तरीके से हम दोस्तों पूरा एक साल का करंट अफेयर आपको तैयार कराएंगे। तो बस आपको करना क्या है, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और दोस्तों चैनल के साथ जुड़ जाएं यदि चैनल पर नए हैं तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने कि हाल ही में किस राज्य ने PDS सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत घर घर जाकर सामान पहुंचाने की पहल शुरू की है? केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु। बताइए, PDS प्रणाली के तहत घर घर जाकर सामान पहुंचाने की पहल शुरू किसने की है? किस राज्य सरकार ने? तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, तमिलनाडु। अब बात आती है जैसे सार्वजनिक वितरण प्रणाली की, तो कल एक प्रश्न हमने यहाँ पे कराया था कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली PDS में चेहरे की पहचान का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? PDS प्रणाली में चेहरे की पहचान करने वाला। तो यहाँ पे जब बात आती है चेहरे की पहचान की तो राइट आंसर हो जाएगा आपका हिमाचल प्रदेश। कंफ्यूज नहीं होना है, हिमाचल प्रदेश हो जाएगा। और जब बात आती है घर घर जाकर सामान पहुंचाने की पहल शुरू किसने की है? तो वो तमिलनाडु हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तालिबान सरकार को आधारिक तौर पर मान्यता देने वाला पहला देश कौन बना है? चीन, पाकिस्तान, ईरान या रूस। बताइए कौन बना है? तालिबान सरकार को आधिकारिक तौर पर मान्यता देने वाला पहला देश कौन बना है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? रूस हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे कुछ वन लाइनर्स देखेंगे। US ओपन 2024
किसने जीता है? तो जैनिक सिनर ने जीता है। किसने? जैनिक सिनर, इस नाम को भूलना नहीं है। जैनिक सिनर। अमेरिकी ओपन 2024 पुरुष खिताब किसने जीता है? यहाँ पे पुरुष खिताब की बात हो रही है, तो किसने जीता है? जैनिक सिनर ने जीता है। इसको कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। चलिए आगे आगे बात करें। विनय गोयल को राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के लिए नियुक्त किया गया है। ठीक है, किसको? 9 सितंबर 2024 को राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के लिए राज्य मिशन निदेशक नियुक्त किसे किया गया है? विनय गोयल को, आप याद रखेंगे। आगे बात करें, 9 सितंबर को किस देश का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया? तो 9 सितंबर को जो है आपका ताजिकिस्तान का स्वतंत्रता दिवस मनाया है, ताजिकिस्तान ने। ठीक है, 9 सितंबर को। चलिए अब बढ़ते हैं इस वीडियो के लास्ट प्रश्न पर कि पहले खेलो इंडिया वाटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया जाएगा? पहले खेलो इंडिया वाटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ऑप्शन ए है भोपाल, ऑप्शन बी उदयपुर, ऑप्शन सी श्रीनगर, ऑप्शन डी शिलोंग। तो बताइए कहाँ किया जाएगा? इसका राइट आंसर क्या होगा? पहले खेलो इंडिया वाटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल का आयोजन आपका राइट आंसर होगा श्रीनगर। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो ये थे दोस्तों आज की वीडियो के प्रश्न, टॉप एमसीक्यूज प्लस वन लाइनर। कैसी लगी दोस्तों वीडियो? एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जितने भी तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं और जो सीरियस हैं, करंट अफेयर को लेकर कंफ्यूज रहते हैं अक्सर, वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम पूरा कंप्लीट एक साल का करंट अफेयर उनको कराएंगे। और जो आपकी जीके जीएस की क्लासेस हैं वो भी बहुत जल्द आपको देखने को मिलेंगी हमारे चैनल पर। तो मिलते हैं बहुत जल्द ऐसी नई वीडियो के साथ अगली वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए।